सारा कुछ इनके प्रिंट उठा के लेंगे। लाइव वाले इंस्पेक्टर हैं जो उनका करा धरा ये करके सब गाड़ के माल भी ले गए, रकम भी ले गए उठाकर। कहने के हुआ क्या है, आप स्टोरी बताएंगे थोड़ी? मैं ये बता रहा हूँ, वो कह रहे हैं कि इलीगल नहीं है ऑस्ट्रेलियन तोते, बताएं बद के मंथली लेता है, वो गाड़ी के टायर गिरवाता है 3500 का, उसको सूट दिलवाया चांद रात को। किसको? ये नाइफ शुगर की दुकान है, उमर ये भी टूट गई है सारी, गरीब का कोई चीज नहीं छोड़ी उसकी भी। हम वाइल्ड लाइफ से भी उनका मौका, सब टूटा हुआ है यार। ये देखेंगे सारी दुकानें टूट चुकी है भाई, यहाँ पर कुछ भी नहीं मिल रहा। 80 बंदों को नाम मालूम डाला हुआ है और कुछ लोगों को नामजद किया हुआ है इस महकमा वाइल्ड लाइफ ने। एक ही चीज को ना एक दफा रेड हो जाती है ना, फिर 2 दिन बाद दोबारा वही चीज आ जाती है, तो इन्होंने ऐसी सजा दी है कि दोबारा आएगी ना। प्रॉपर रेड किया, प्रॉपर। अब रैबिट्स को पैक करे पिंजरे में किसी। ये गल्ला रखा हुआ था नियाज शरीफ का, ये नियाज शरीफ का गला नहीं छोड़ा कम वक्त ने, देखो। हाँ जी, बच्चे है भाई। बच्चे कौन? पता नहीं है, वो बिल्ली लेके बिल्ली? अच्छा मैं देखती हूँ, आ जाओ। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? ये किस लिए लाए हो? गिफ्ट देना। नहीं यार, बाकी भाई ये तो एक सरप्राइज दे दिया, बच्चों ने आके हमें गिफ्ट दे रहे हैं। अच्छा तो लग रहा है, लेकिन हमें लेना चाहिए गिफ्ट या नहीं लेना चाहिए, अब ये मुझे समझ नहीं आ रही। दिल तो आ गया मेरा इस बिल्ली पर देखते ही। मुझे ये बताओ, आपने खरीदी है या आपकी बिल्ली है या आपकी ब्रीड है, क्या है ये सीन? हाँ खरीदी है। कितने की? 15,000 भाई। कौन से भाई की? बड़ा भाई। बड़े भाई से पूछे? लगाए। उसने कहा, उसने खुद ली थी और आपसे संभाली नहीं जा रही है, कुछ ऐसा कोई सीन है? क्या है सीन है? ये बाल बहुत उतारता बाल उतारती है। बाकी ये कह रहे कि हमारे लिए ना इशू हो रहा है, इसके बाल उतरते हैं तो हमसे संभाले नहीं जा रहे। घर में रखूंगा। थैंक यू सो मच, मुझे बहुत अच्छा गिफ्ट लगा और वाहिद गिफ्ट है जो मैं इतना खुशी रिसीव कर रहा हूँ। क्यों? इसमें से क्या? मैं मना करता था सबको, लेकिन ये इतना प्यारा है, प्यारी इतना प्यारी है, मेरा दिल फौरन इसके ऊपर आ गया कि भाई इसको तो रखना चाहिए, इतना नीट एंड क्लीन। क्या बात है, क्या बात। देखो हमारा कोलू मोलू भी आ गया। कोलू मोलू के लिए भी बिल्कुल सही है, ये देखो दोनों की आपस में बन जाएगी। हाँ दोस्ती भी हो सकती है। हाँ क्योंकि दोनों की एज सेम है ना, तो दोस्ती हो सकती है, क्योंकि हमारी स्नोबेल जो है ना वो छोटी है। आजा भाई, आ जाओ। तो अभी हम सीधा मार्केट की तरफ ही जा रहे हैं, तो देखते हैं कि क्या मिलता है वहाँ पे। चलो जल्दी से चलते हैं इसको। तो दोस्तों हम मार्केट पहुंच चुके हैं और जल्दी से जाते हैं, जो चीज हमें दिखाई देगी हम वो भी ले लेंगे, और स्पेशली हम रैबिट्स के लिए आए हैं, रैबिट्स भी ले लेंगे जाके। और अभी हम एंटर होने लगे हैं। भैया आपने कुछ लेना है? आपने बोला था मुझे, आपने गिफ्ट देना था, मुझे याद है पिछले दिनों घर में बोला। आप ही लेके देंगे? हाँ गिफ्ट लेके देंगे। वालेकुम सलाम। भाईजान को लेके दें जी। हाँ बहुत गिफ्ट आप कहेंगे जी। क्या मतलब यार, मार्केट वीरान क्यों है सिप्तैन? ये तो सारी दुकानें बंद हैं। लो जी, ये क्या हो गया यार मार्केट में? कोई स्ट्राइक तो नहीं दे रहे? क्या मतलब यार? ओए ये मार्केट बंद क्यों है भाई? ये देखो ये सारा सामान यहाँ पर रखा हुआ है, खत्म। क्या हुआ है? मार्केट को क्या हुआ है? ये हम आए हुए थे कुछ लेने के लिए, हमने खुद देखा यहाँ पे फोड़ हुई है, सारा कुछ इनके प्रिंट उठा के लेंगे। वाइल्ड लाइफ वाले इंस्पेक्टर हैं जो उनका करा धरा ये करके सब गाड़ के माल भी ले गए, रकम भी ले गए उठाकर। किस वजह से लेके गए हैं? वो कह रहे हैं ये लीगल चीजें नहीं है, फैंसी ऑस्ट्रेलियन तोते हैं, वो किसी का कुछ नहीं छोड़ा। ये मजी खड़ी है, इनके लड़के देख के कितनी तबाही की इनकी भी दुकान की। ये मेरी दुकान है, ये सामने देख के बिल्कुल खाली कर गए हैं। कहने के हुआ क्या है, आप स्टोरी बताएंगे थोड़ी? मैं ये बता रहा हूँ, वो कह रहे हैं कि इलीगल नहीं है ऑस्ट्रेलियन तोते, बताएं बद के मंथली लेता है, वो गाड़ी के टायर गिरवाता है 3500 का, उसको सूट दिलवाया चांद रात को। किसको? ये नाइफ शुगर की दुकान है, उमर ये भी टूट गई है सारी, गरीब का कोई चीज नहीं छोड़ी उसकी भी। और अब हम क्या लेंगे? अब यहाँ तो सारा कुछ खा लिया है। ये देखिए टूटी हुई है, दुकानें तक टूटी हुई है भाई। पाकिस्तान ऐसा भाई, लोग ऐसा कह रहे हैं कुछ न कुछ इन लोगों ने जरूर किया होगा जो इतना सख्त एक्शन लिया गया है।
जी जी मैं देख रहा हूँ हम आते थे रोज और आज देख के मेरा दिल बैठ सा गया है कि ऐसा होना नहीं चाहिए था, लेकिन ये किस वजह से हुआ है ये तो हम पूछेंगे ना, हम वाइल्ड लाइफ से भी उनका मौका। हाँ सब टूटा हुआ है यार। ये कितने बंदे आए थे यहाँ पर वाइल्ड लाइफ से? ये देखिए अंदर का, ये देखिए आप क्या हाल है। 8 से 10 बताओ क्या यार। मार्केट के एंड में जा रहा हूँ भाई, ये देखेंगे सारी दुकानें टूट चुकी हैं भाई, यहाँ पर कुछ भी नहीं मिल रहा। अब मुझे ये टेंशन हो रही है कि भाई मैं परिंदे कैसे लूंगा, एक परिंदा भी नहीं छोड़ा है। ये देखिए आप। चलो मैं झूठ बोल रहा हूँ, बाकी दुकानें तो देखिए ना क्या हाल कर रही है। सब नजर आपने अपनी जुबानी बता दी है ना जी, अब हम उनके पास जाएंगे और उनसे पूछेंगे कि ऐसा क्यों किया है। आप तो कह रहे हैं कि हमारे पास लाइसेंस थे, सब कुछ है। आप तो कह रहे थे हमारे पास लाइसेंस। इमरान भाई का है, आसिफ का है। लेने आए थे, बस मार्केट गई है, मार्केट सारी छोड़ी पड़ी है। बागपतन से आए थे परिंदे लेने के लिए। सब डिसाइड होके जा रहे हैं यार, अब क्या करें। सोच बनाते हैं ये भेजे जो यहाँ पर मौजूद है, वरना यहाँ पर नहीं पीने दे रहे। 80 बंदों को नाम मालूम डाला हुआ है और कुछ लोगों को नामजद किया हुआ है इस मैग्मा वाइल्ड लाइफ में। चले हम पता करेंगे, उनके पास जाएंगे, ठीक है ना। वो क्या कहते हैं मार्केट के हवाले से, फिर मैं आप सबको बताऊंगा कि असल हकीकत है क्या। ये तो आप कह रहे हैं ना, उधर हम जाएंगे, उनका भी हम उनकी सुनेंगे ना। ये देखो, वो इलीगल था, ये देखिए सर, वो उन्होंने अच्छा किया। ये देखिए ये हाल है दुकान का। शटर कैसे तोड़े हुए हैं, ताले तोड़ दिए, शटर तोड़ दिए। ये इसकी दुकान है। जरा बच्चा ये देखिए। एक मिनट, अब मुझे ये बताएं, अब मेरी बात सुनिए आपने, आपको क्या लगता है पूरी मार्केट में जो एनिमल्स थे या बर्ड्स थे वो सारे लीगल थे? लीगल थे सारे? ऑस्ट्रेलियन तोते, बिल्ली। एक मिनट, ये देखिए बिल्ली है, कुत्तों की दवाई है, बिल्ली है। ठीक है, एक मिनट इनके पास मुझे ये बताएं, यहाँ पे बंदर, यहाँ पे ईगल, नहीं, ये काम सब चीजें नहीं था, ये काम नहीं था। हमारे विजिट होते रहते हैं, हम खुद भी आते हैं, मैंने चीजें भी देखी इस तरह की यहाँ पर जो लीगल नहीं थी। वो आप इस बात को मानो, तोते मिल जाते थे यहाँ पे, ऑस्ट्रेलियन तोते होते हैं, बिल्ली वो होती है। उसका लाइसेंस होता है ना, इतना तो मुझे भी पता है, लाइसेंस कोई नहीं रखता है। भाई का लाइसेंस है, आसिफ का लाइसेंस है, ये 7 दुकानदार है। जिनका होगा उनका होगा। तो बिल्लियों को तो लाइसेंस नहीं है। भाईजान सारे मिलके अदालत जाए, वकील करें। देखिए ना, बिल्लियों को तो लाइसेंस नहीं है। ये बिल्लियों के पोस्टर लगे हुए हैं। बिल्ली बेचता है वो बच्चा, कुत्ते बच्चे बेचता है। बताओ, उनकी खुराक बेचता है, वो सामने बिल्लियों की दुकान है। यार चलो, एज ए पेनल्टी किया हो शायद, हाँ जी, एज ए पेनल्टी किया होगा। ये बार बार करते हैं ना, फिर दोबारा ये रख लेते हैं बार एक ही चीज को ना। एक दफा रेड हो जाती है ना, फिर 2 दिन बाद दोबारा वही चीज आ जाती है। तो इन्होंने ऐसी सजा दी है कि दोबारा आए ही ना। प्रॉपर रेड किया, प्रॉपर, जो मुझे लगता है। यार भाई ने अभी शॉप खोली है और उन्होंने बोला मेरा सब कुछ खत्म हो गया है, बस चंद खरगोश बचे हुए हैं, वो आप मुझसे ले लो। वो हमारे से वैसे ले जाओ बैठिए, हमारे से वो सामने मुझे नजर आ रहे हैं रैबिट्स, बेचारे बच्चे हैं छोटे। तो प्यास से ना इनका कितना बुरा हाल है। मैं दिन में 2-3 दफा आता हूँ, लेकिन वो जो है ना पुलिस वाले आते हैं, उनके डर से फिर चले जाते हैं। हम यहाँ खड़े नहीं होते, बेचारे कल भी 4-5 मर गए मेरे पास। फिर मैंने उनको दफन किया साइड पे जाके ना। आप इनको पैक कर दें डिब्बे में, डिब्बा है कोई आप, या पिंजरे में दे दो, फिर पिंजरा हम ले आएंगे कभी। हैं भाई परेशान लग रहे हैं यार। परेशानी तो होती है क्योंकि चलता हुआ कारोबार जब इस हालत में आ जाए तो सबको परेशानी होती है। ये आसिफ भाई का देखिए आप इस साइड। हाँ, ये सारा टूटा हुआ है भाई। बर्ड मार्केट एक किस्म की तबाह हो गई है। भाईजान ये देखिए ना, सारा ये नुकसान। दूसरी दुकान देखे आसिफ भाई की आप। हाँ, देख रहा हूँ। अब रैबिट्स को पैक करें पिंजरे में किसी। पानी टूट गई, इसमें पैसे थे, ये गल्ला रखा हुआ था नियाज शरीफ का। ये नियाज शरीफ का गल्ला भी नहीं छोड़ा कम वक्त ने। देखो क्या दिखाएं आपको, ये दराज तोड़ दी है। ये हमारे वो ये देखो, ये लाख तोड़ दिए दराजों के, सारी सेल ले गए उस दिन। चले यार, मुसलमान नियाज के पैसे तो छोड़ देता हूँ, नियाज का गल्ला भी ले गए साथ में। मेरे सीसीटीवी कैमरे तोड़ने की वीडियो है, मेरे जो परिंदे उठा रहे हैं वो वीडियो भी मेरे वो ले लो आप, वीडियो है, कैमरे तोड़। ये देखो मेरा ये कैमरा तोड़ रहे हैं। ये दूसरा कैमरा तोड़ रहे हैं। अच्छा, अभी ना हमें वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट जो मुल्तान के है ना, उनके पास भी जाके उनका भी तो मौक़िफ़ लेना चाहिए कि है क्या। हम वन साइडेड स्टोरी तो नहीं जाहिर कर सकते। बिल्कुल, तो जाहिर है उनसे भी बात करेंगे कि जी वो लोग तो ये कह रहे हैं। ये जरा ये साथ में देख जरा आगे। जी मैंने सब देख लिया, सब देख लिया। जी ये खाली है, पिछले दिनों यहाँ पर थे।
चलें यार, अब हम जा रहे हैं, यहाँ पर कुछ नहीं है और मुझे दुख भी हो रहा है, रोना भी आ रहा है, क्योंकि यार हम ना यहाँ पर आते थे शुरू में और जो दिल करता था लेकर चले जाते थे, लेकिन अब मेरा दिल भर आया यार। अब हम वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट के पास जाएंगे कि हुआ क्यों ऐसा। एक मेरी यहाँ पर मेमोरीज थी, यहाँ पर हम आते थे यार, चीजें लेकर जाते थे, बहुत अच्छा लगता था, लेकिन अब सारा कुछ वीरान हो गया यार, बहुत दुख हो रहा है। खैर अभी घर जाते हैं। रैबिट सिप्तैन लेकर आ रहा है, सिप्तैन को मैंने बोल दिया तुम रैबिट्स लेकर आओ, मुझसे तो ये वीरानी देखी नहीं जा रही भाई, कुछ भी नहीं है यहाँ पे, दिल टूट सा गया। अगर इलीगल कोई चीज होगी तो जाहिर है वो मैं समझ सकता काम है, बिल्कुल भी ये नहीं कह सकते कि नहीं, एक गलत मैं अपनी फीलिंग्स बता रहा हूँ कि परिंदों को ना देखना इस जगह पे वो थोड़ा सा दुख हो रहा है। कानून की देखो ना, हमारी भी तो काफी सारी चीजें वो लोग ले गए। बिल्कुल भैया, तो दुख हमें भी होता है, पर जाहिर एक चीज इलीगल है, बाय लॉ तो कोई बियॉन्ड नहीं है ना, कानून से तो कोई ऊपर नहीं है। बिल्कुल, तो ये चीज हमें देखनी चाहिए। बिल्कुल ऐसा ही है। बस मैंने एक ओके, कैसे हो आप, ठीक हो? अल्लाह का करम, मैं भी ठीक हूँ। अब तो खाली होगी मार्केट, अब यहाँ पर क्या करने आए हो आप? हैं? हाँ दुख यार मुझे भी हो रहा है। दुआ करो कि यहाँ पर ये सारे लोग अपना अपना लाइसेंस बनवा लें और फिर सारा कुछ यहाँ पर आ जाएगा। हाँ यार हम कुछ दिनों पहले भी आए थे आपसे वो आपके लिए, आप थे नहीं यहाँ पर। यहाँ पर मैं आज आ गया हूँ ना, आज हमने मिल लिया, बस तस्वीर ओके बनवा लेते हैं। तो यार मार्केट में ये एक ही जानवर पड़ा हुआ था, पूरी दुकानें खाली थी, सब कुछ टूटा हुआ था, लेकिन ये रैबिट्स सिर्फ बचे हुए थे और हमने ये रैबिट्स भी एक किस्म का अडॉप्ट कर लिए हैं। ये बेचारे वहाँ पर रहते तो मर जाते क्योंकि मार्केट तो खत्म हो चुकी है, तो ये यहाँ पर अकेले में रह रहे थे, तो मुझे अच्छा नहीं लगा, मैंने सारे के सारे ले लिए, बाकी कुछ नहीं था। और देखे मेरे ख्याल फिर आ रही है पुलिस यार, देख रहे हैं, ये देखे वो यूनिफॉर्म में ठहरे हुए हैं, पता नहीं क्या सीन है यार। अब हम जाते हैं, भारी बहुत है, गाड़ी हमारी वो सामने ठहरी हुई है। हो गया काम? हाँ क्या काम हो? मार्केट गई है, मार्केट गई, लेकिन वो दोबारा से करेंगे ना कुछ दुकानदार है, अभी काफी वो कर रहे थे। अभी मैंने इधर से पुलिस के ना वो खड़े हुए थे एहलकार, तो मैंने उनसे पूछा यहाँ पे क्या इशू हुआ है ना, कहते हैं हम भी थे ना साथ में। तो कहते पहले इन्होंने ना ये जो शॉपकीपर्स हैं, इन्होंने वैसे वाइल्ड वैसे रेड नॉर्मल जैसे करने आती वैसे करने आई थी, लेकिन इन्होंने क्या किया, पहले शॉपकीपर्स ने ना हमला कर दिया, हमला किया और पुलिस की जो 4x4 वाली गाड़ियां होती है ना उनके ऊपर जो है ना हमला किया, शीशा तोड़ दिया उनका कि भाई रेड नहीं करने देंगे हम। तो उसके रिएक्शन में ना मतलब ये है कि इन पहले शॉपकीपर्स ने हमला किया और एक दो बंदों को उनके जख्मी भी कर दिया ना वाइल्ड लाइफ वालों ने। अच्छा, शुरू में स्टोरी जो मुझे पुलिस ने बताई अभी, तो फिर जख्मी में उसके रिएक्शन में वाइल्ड लाइफ ने ना स्ट्रॉन्ग एक्शन लेते हुए ना इन शॉप्स के ऊपर जो है ना देखा, जिसके पास वो तोते वोते जो भी चीजें थी सब जो है ना उठा लिया, जब्त कर लिया, उसके रिएक्शन में उसकी सजा में। तो अब ये नहीं पता मुझे कि वो रिएक्शन कैसा था, किस नौयत का था, अब वो हम उनसे भी पूछ लेंगे ना वाइल्ड लाइफ वालों से कि वो क्या हुआ था, एक्चुअली स्टोरी क्या थी। मैं तो काफी अब मुझे समझ नहीं आ रही, मैं क्या बताऊं। खैर दोस्तों अभी हम घर जा रहे हैं, घर जाकर आपसे मिलते हैं, वैसे भी शाम हो चुकी है, जाते जाते शायद रात भी हो जाए, तो सीधे घर जाते फिर आपसे मिलते हैं। आ जाओ फिर, उठवाओ यार सिप्तैन, और वहाँ पे रैबिट उठा लेते हैं, मैं लॉक खोल लेता हूँ। अच्छा ये खुल गया, आओ जल्दी यार, बहुत देर हो चुकी है। जब मार्केट गए ना सब बंदों ने अपनी अपनी अलग अलग स्टोरी बताई, अब कौन सच्चा था कौन झूठा था कुछ कहा नहीं जा सकता भाई। तुम इनको रखो यार बस। हाँ बस ये इधर छोड़ दो सिप्तैन, ये इन रैबिट्स के साथ घूमते रहेंगे यार। वहाँ पे चले गए हम, छोटे रैबिट्स को यहाँ पर छोड़ रहे हैं। हाँ ऐसे कर लो, ऐसे, हाँ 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 ऐसे ऐसे ऐसे, गुड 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 गुड। अब ये निकलेगा, ये समझ रहे हमारे छोटा सा ही घर है, इसी को ही घर समझ दिया था यार। छोटे रैबिट्स को तो हमने यहाँ पर छोड़ दिए है, अब बारी है बड़े रैबिट्स की, तो इनको भी हम देख लेते हैं, ठीक है ना सारे? हाँ ये सारे ही ठीक है। सिप्तैन आओ ले जाओ यहाँ से इनको, एक एक करके छोड़ दो, ऐसे खुद ही जाएंगे ना, इसलिए बड़े है ना। ये आगे भाई ऊपर आ रही है, इसको उठा लो, गुड। सारे यार सारे रैबिट्स को हमने यहाँ पर छोड़ दिया है, अभी ये स्ट्रेस में होंगे, इनको हम थोड़ी देर तक खाना शाना भी डाल देंगे, थोड़ा सा रिलैक्स फील करेंगे ना फिर डालेंगे, ऐसे नहीं डालेंगे। ये तो क्या होगा कि भाई नहीं खाएंगे, जाया हो जाएगा, पहले वाले गिनी पिग खा लेंगे, तो ये वैसे वैसे बैठ रहेंगे, थोड़ी देर तक दूंगा। तो ये थी दोस्तों आज की हमारी वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको
आपको अच्छी लगी, अगर अच्छी लगे तो लाइक लाजमी कर दीजिएगा और हमारे चैनल शहर में देहात को सब्सक्राइब भी लाजमी कर दीजिएगा। मिलेंगे इंशाल्लाह कल, अभी के लिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।